everyone and welcome to our channel. I hope you all are fine and doing well at your home. I hope you have started your studies and I also hope that you have watched, you are watching our videos which we are uploading daily on our channel. So, moving into our subject social science, in the previous video, we have completed the explanation part of the lesson 2, motions of the earth. Now, I thought today, why not we start the exercise? Why not we start with some question answers? So, today you will learn about the question answers of the lesson. These question answers are of one or two sentences. And I will explain that question answers which are somehow difficult. Okay, I am not taking the easy part. For example, I know that you have already understood and you can also write what is rotation, what is revolution, name the motions of the earth, how many motions of the earth are there, we can see. Okay, these simple questions I know you can write from your own. So I am taking that question answers which are little bit difficult. So we will see and understand one by one every question. First of all, we are starting with our first question. What does orbit of the earth mean? Earth ka orbit kya hota hai? So, the earth moves in a specific imaginary path in the universe to revolve around the sun. And so this is our earth hai, wo move kar raha hai. अर्थ मूव कर रहा है एक अपनी इमेजिनरी लाइन पे. ये अर्थ की एक रास्ता है जिस पे वो मूव कर रहा है एंड ये पूरे स्पेस में है, यूनिवर्स में है. नाउ इट इज रिवॉल्विंग अराउंड द सन. इसी रास्ते को हम ऑर्बिट ऑफ द अर्थ कहते हैं. दिस इज वेरी इजी क्वेश्चन बट आई थॉट सम स्टूडेंट्स विल ट्राई टू मेक इट डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, दैट्स व्हाई आई एम एक्सप्लेनिंग. ओके, सो दैट इज व्हाई the path, this path means the where the earth is moving around the sun, revolving around the sun, is called orbit of the earth. So I hope you understand this question. Now moving to the next question. Why does the distance between the earth and the sun not remain the same always? Earth, this is earth, here it is earth, and sun, inke beech ka jo distance hai wo same kyun nahi hai? Let's see the answer. Orbit of the earth is not circular but it is elliptical or oval. ये जो रास्ता है ये सर्कल नहीं है, ये ओवल शेप है, एक तरह का एग का शेप होता है. ठीक है, इस पहला रीजन ये है दैट द शेप ऑफ द ऑर्बिट, रास्ते का जो शेप है वो इलिप्टिकल है, सर्क्यूलर नहीं है, ओवल है. इसीलिए जो सो द डिस्टेंस बिटवीन द अर्थ एंड द सन डज नॉट रिमेन यूनिफॉर्म, इस रास्ते की वजह से, ऐसे शेप होने की वजह से इनके बीच का डिस्टेंस इक्वल नहीं रहेगा. सपोज हियर वी कैन सी इट इज मच डिस्टेंस, यहाँ पे डिस्टेंस कम. सो इसीलिए ये इसलिए है बिकॉज द ऑर्बिट ऑफ द अर्थ इज नॉट सर्कुलर बट ओवल और एलिप्टिकल इन शेप. नाउ मूविंग टू अवर नेक्स्ट क्वेश्चन. Our next question is, why are the days and nights longer and shorter? Day or night jo hai, wo longer or shorter kyun hote hain? The answer is, the earth revolves around the sun, keeping her axis inclined in the same angle. So, as I have explained to you in the lesson, earth is revolving around the sun and rotating on its axis. Yahan pe earth ka ek axis hota hai, jo tilted hai, inclined hai. Now this is not changed. Okay, ये कभी भी change नहीं होता है. Earth का जो axis है वो ऐसा ही रहेगा and उसका axis inclined ही रहेगा, टेढ़ा ही रहेगा. इसकी वजह से कुछ areas में और की कुछ जो part है they are experiencing difference between the gap between the night and days. उनको night और day में कहीं पे दिन लंबा होता है, कहीं पे दिन छोटा होता है, कहीं पे रात लंबी हो जाती है, कहीं पे रात छोटी हो जाती है. सो हियर इट इज द आंसर ऑफ नंबर 3. नेक्स्ट मूव टू नंबर 4. व्हाई डू द नॉर्थ पोल एंड द साउथ पोल कम इन फ्रंट ऑफ द सन अल्टरनेटली? नाउ
As if you remember in the video, I have explained you the diagram. In that, there was a summer solstice diagram where one pole of the earth is facing sun and the other pole is not facing sun. Same way, when it will complete its revolution, half revolution जब complete होता है तो change हो जाता है, दूसरा पोल सन के सामने आ जाता है, पहला वाला चला जाता है सन से दूर, ठीक है? So why it is so? इसका भी यही रीजन है, the earth revolves around the sun, keeping its axis in the same direction. ये जो है, ये एक जैसी ही रहती है, ये कभी change नहीं होगी, axis वही रहेगी, टेढ़ी ही रहेगी, वही same. इसीलिए जब कभी कभी नॉर्थ पोल जब सामने आता है तो साउथ पोल नहीं आता, और कभी कभी जब साउथ पोल सन को फेस करता है तो नॉर्थ पोल फेस नहीं करता. सो आई होप दीज आंसर्स आर क्लियर. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट टाइम क्वेश्चंस. नाउ लेट्स मूव टू द ब्रीफ क्वेश्चंस आंसर्स. फर्स्ट नंबर, व्हाट वुड हैपन इफ द अर्थ डिड नॉट रोटेट और रिवॉल्व. दैट मींस व्हेन अर्थ इज नॉट रोटेटिंग और नॉट रिवॉल्विंग, मतलब कि अर्थ जब इस तरह से नहीं घूमता ना ही सन के इर्द गिर्द से घूमता, व्हाट वुड हैपन, क्या होता. सो लेट्स सी, इफ द अर्थ डज नॉट रोटेट ऑन इट्स एक्सिस, अगर जो अर्थ है वो अपने एक्सिस पे रोटेट नहीं करता, दैट इन दैट सेंस मतलब कि तब डेज एंड नाइट्स वुड नॉट हैपन, दिन और रात नहीं होता. सपोज हियर इज सन एंड हियर इज अर्थ. नाउ इफ द अर्थ इज नॉट रोटेटिंग, मतलब अर्थ जो रोटेट नहीं करती तो उसका जो हाफ पार्ट है इट विल फेस सन, बट द अदर हाफ विल ओनली फेस मून. नाइट मतलब एक पार्ट में सन होता और दूसरे पार्ट में हमेशा होती नाइट, तो मतलब ये चेंजेस इन द डे एंड नाइट वुड नॉट अकर. ओके, सो द डेज एंड नाइट्स वुड नॉट हैपन, देयर वुड बी अ परमानेंट डे ओवर द रीजन फेसिंग द सन. मैंने वही कहा, द पार्ट ऑफ द अर्थ व्हिच इज फेसिंग सन विल हैव डे परमानेंटली, हमेशा के लिए दिन रहता. सो द एरिया व्हिच आर नॉट फेसिंग सन विल हैव परमानेंट नाइट, वुड हैव परमानेंट नाइट, हमेशा के लिए वहां रात रहती, और जहां सन है हमेशा के लिए वहां दिन. यू कैन सब सोचो कैसा लगता तब जब सन ही होता, या कैसा लगता सब जब मून ही होता. तो जहां सन होता वहां बहुत गर्मी होती, वहां लाइफ पॉसिबल नहीं, और जहां मून होता वहां बहुत ज्यादा ठंडी भी हो सकती है. दोनों ही केसेस में लाइफ वुड नॉट हैव बीन पॉसिबल. तो इस तरह का फिनोमिना होता जब अर्थ रोटेट नहीं करता. नाउ व्हेन इट इज नॉट रिवॉल्विंग, मतलब ये जो रिवॉल्व ही नहीं करता सन के आजू बाजू घूमता ही नहीं अर्थ, तो क्या होता. इफ द अर्थ डज नॉट रिवॉल्व अराउंड द सन, जब सन के इर्द गिर्द नहीं घूमता है, देयर वुड बी नो चेंज इन द सीजन. सीजन्स में कोई चेंज नहीं आता, जहां समर होती वहां समर ही रहती, जहां विंटर होती वहां विंटर ही होती. इसी तरह से देयर वुड बी नो चेंज इन द सीजन, एंड इफ इट इज नॉट रोटेटिंग देयर वुड बी नो चेंज इन द डे एंड नाइट. नाउ मूविंग टू अवर नेक्स्ट क्वेश्चन. नाउ लेट्स लुक एट वन गिव रीजन. द क्वेश्चन इज, ऑन 21st जून द सन इज ऑलमोस्ट ओवरहेड इन अहमदाबाद एट नून, बट इट इज नॉट ओवरहेड इन दिल्ली. सो वॉट इज द रीजन बिहाइंड दिस. आंसर इज, द अर्थ रिवॉल्व्स अराउंड द सन मेकिंग एन एंगल ऑफ 66.5 डिग्री विद द ऑर्बिट. एज आई हैव एक्सप्लेन्ड यू इन द लेसन दैट व्हेन द अर्थ इज रिवॉल्विंग एट एन ऑर्बिट इट इज मेकिंग एन एंगल ऑफ 66.5 डिग्री. वाई? बिकॉज अर्थ इज टिल्टेड, अर्थ का जो है वो एक्सिस इंक्लाइंड है. ओके, एंड दैट इज वाई अर्थ का ये 66.5 डिग्री एंगल रहता है ऑर्बिट पे. सो द सन शाइन्स वर्टिकली only between the tropic of cancer and the tropic of capricorn. so when there is 21st june, अब जब 21st june आती है तो earth revolve करते करते sun के सामने जैसे earth का जो face आ रहा है, sun tropic of cancer and tropic of capricorn के बिल्कुल सामने है. that means the sun rays will fall vertically on both tropic of cancer पे भी and tropic of capricorn पे भी. अहमदाबाद इज लोकेटेड ऑलमोस्ट ऑन द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर. इफ यू आर अवेयर दैट अहमदाबाद जो है, अहमदाबाद की लोकेशन बिल्कुल ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के पास में है. इफ यू वॉन्ट यू कैन लुक एट द मैप. सो दैट इज वाई
सन की जो रेज है अहमदाबाद पे ही उतनी ही अच्छे से शाइन करती है, वर्टिकली पड़ती है. दैट इज वाई द सन इज ओवर हेड इन अहमदाबाद एट नून. इसलिए हमें नून में बिल्कुल सन ज़्यादा दिखता है, उसकी हीट ज़्यादा महसूस होती है, क्योंकि सन थोड़ा हमारे नज़दीक है. वाइल दिल्ली इज फार नॉर्थ ऑन ऑफ द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर. अब जो दिल्ली है वो थोड़ा दूर है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नॉर्थ साइड में आ रहा है, तो वो दूर होने की वजह से सन की रेज वहाँ वर्टिकली नहीं पड़ पाती. दैट इज वाई सन की जो रेज है दिल्ली पे कम रहती है, स्लैंटिंग थोड़ा रहेगी, मतलब ज़्यादा कम पड़ेगी कंपेरेटिवली टू अहमदाबाद एंड दिल्ली में. ओवरहेड बिल्कुल हमारे ऊपर सन ज़्यादा नहीं रहता है. आई होप यू अंडरस्टूड दिस गिव रीज़न. सो हेयर वी हैव कंप्लीटेड द एक्सरसाइज पार्ट ऑफ लेसन टू मोशंस ऑफ द अर्थ. आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड ऑल द क्वेश्चंस वेल. ट्राई टू गो थ्रू दिस वीडियो अगेन. Write these questions in your notebook. Till then, stay safe, stay home. Thank you and have a nice day.